नमस्कार, मैं राजीव झा और आप देख रहे हैं उत्तर बंगाल एवं सिक्किम का नंबर वन एंड लीडिंग न्यूज चैनल एसके लाइव। आपका समय, आपकी खबर। देश के सर्वांगीण विकास एवं एक नए भारत के निर्माण के लिए आप अपना बहुमूल्य वोट जरूर प्रदान करें। अब चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले आज के प्रमुख हेडलाइंस की तरफ। केंद्र में जन विरोधी सरकार बनाने हेतु तृणमूल कांग्रेस उम्मीदवार को विजयी बनाए, इस दीवार लेखन को लेकर छिड़ा भाजपा व तृणमूल कांग्रेस में विवाद। विमल गुरुंग के पूर्व राजनीतिक सलाहकार स्वराज थापा ने दाखिल किया अपना निर्दलीय नामांकन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संदेश देते हुए कहा कि मिशन शक्ति हुआ कामयाब। 30 मार्च को कूचबिहार व अलीपुरद्वार में जनसभा कर सकते हैं अमित शाह। तृणमूल कांग्रेस के उम्मीदवार दशरथ तिर्की को विजय बनाने के लिए कालचिनी में मंत्री मलय घटक ने की सभा। चाय बागान के पास नदी किनारे गाय लाने गए एक किशोर को चीते ने किया घायल। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मिले शाहरुख खान, कहा हम सब होंगे विजयी। अब बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की तरफ विस्तार से। रायगंज केंद्र के तृणमूल कांग्रेस उम्मीदवार कन्हैयालाल अग्रवाल के समर्थन में दीवार पर लिखा गया कि केंद्र में जनविरोधी सरकार बनाने हेतु तृणमूल कांग्रेस उम्मीदवार को विजयी बनाए। इसके बाद भाजपा एवं तृणमूल में विवाद छिड़ गया। कन्हैयालाल अग्रवाल का आरोप है कि इसे भाजपा ने किया है। আমাদের দেওয়াল লেখন থাকে 5 নম্বর রায়গঞ্জ লোকসভা বিধানসভা রায়গঞ্জ লোকসভা কেন্দ্রে কানেলাল আগরওয়ালকে জোড়া ফুলে ভোট দিন। এটাই সব দেওয়ালটাই আপনারা দেখেন, ওই দেওয়াল কোন জায়গায় পাবেন না, একমাত্র ওই দেওয়ালটাই আছে। আমরা তো হাজার হাজার দেওয়াল লিখেছি, আমি পুলিশকে এসপিকে জানিয়েছি, ডিএমকে জানিয়েছি যে খুঁজে বের করেন কারা আছে এর পিছনে, তাদেরকে ইমিডিয়েট অ্যারেস্ট করেন, নাহলে কিন্তু আমাদের লোকগুলো যদি ওদেরকে ধরতে পারে তাহলে কিন্তু একটা ল অ্যান্ড অর্ডার প্রবলেম সৃষ্টি হয়ে যাবে। ওই জন্য এসপিকে আমি বলেছি যে আপনার ইমিডিয়েট বের করেন কোথায় আছে। অ্যাকচুয়ালি জায়গাটাও লোকেট করা যাচ্ছে না, জায়গাটা লোকেট করলে তো আমরাও সেই ব্যাপারটা দেখতে পারতাম যে কারা করেছে। আমরাও চেষ্টা করছি আমাদের এন্ড থেকে জায়গাটা লোকেট করার, যে ওই জায়গাটা কোথায় আছে। লেকিন ভাজপা কি ওর সে কাহা গিয়া কি ভাজপা এসি গন্দি রাজনীতি নহি করতি হ্যায়। বলছি দাদা একটা কথা হচ্ছে যে আপনার রায়গঞ্জ যে কানাইয়ালাল আগরওয়াল যে ক্যান্ডিডেট দাঁড়িয়েছেন তৃণমূল কংগ্রেস থেকে, সেই জায়গায় উনি দেওয়াল লিখনকে কেন্দ্র করে একটি সোশ্যাল মিডিয়া একটা ভাইরাস ছড়িয়েছে, তো সেটা মানে ওনাকে যখন জিজ্ঞাসা করা হলো উনি বললেন যে এটা বিজেপির কাজ, তো সেটা আপনি কিভাবে দেখছেন? দেখুন, প্রথম কথা আমার কানাইবাবুর দেওয়াল লিখনের যে এটা কথা লেখা হয়েছে এটা হচ্ছে তাদের মনের কথা, দেওয়ালের মাধ্যমে শুকিয়ে গিয়েছে, ঝোলার মধ্যে থেকে বিড়াল বেরিয়েছে। ওরা যে জনবিরোধী এটা পশ্চিমবাংলার গভর্নমেন্ট হিসাবে 7 বছর 8 বছর ওরা প্রমাণ করে দিয়েছে। সেই জন্যই ওরা আহ্বান রেখেছে যে দিল্লিতেও এই ধরনের জনবিরোধী সরকার করতে তৃণমূল কংগ্রেসের কানাইয়াকে ভোট দিন। চরম সত্যি কথাটা দেওয়ালের মাধ্যমে ফুটিয়ে উঠে মানুষকে বার্তা দিয়েছে যে আমরা জিতে গিয়ে পার্লামেন্টে একটা জনবিরোধী গভর্নমেন্ট করতে চাই। উনি যেটা অভিযোগ করছেন বারবার যে বিজেপি এই ধরনের ঘটনা করেছে এবং এটা বদনাম করার জন্য আপনারা এগুলো করছেন। এবার আমার দাবি, তার ওই দেওয়ালটা মোছার আগে উনি কেন প্রশাসনের দরজায় গেলেন না, কেন প্রশাসন দিয়ে হ্যান্ডরাইটিং এর এক্সপার্ট নিয়ে আসলেন না? কারণ ওনার একই ব্যক্তি দিয়ে অনেক দল লেখা হয়েছে পাশাপাশি, সেই হ্যান্ডরাইটিং এক্সপার্ট দিয়ে কেন ওই হ্যান্ডরাইটিংটা টেস্ট করানো হলো না? যদি হ্যান্ডরাইটিং এর যদি এক্সপার্টের যদি প্রমাণ হতো যে ওর লোকই লিখেছে তাহলে পরে হতো, আর যদি দেখা যেত ওর লোক লিখেনি, প্রশাসনিকভাবে নির্বাচনী বিধিভঙ্গ বা প্রশাসনিকভাবে যা এফআইআর হতো বিজেপির বিরুদ্ধে করতেন, লোকের সামনে তুলে ধরতে পারতেন। মুছে দেওয়ার পরে উনি এফআইআর করলেন, তাহলে হ্যান্ডরাইটিং এক্সপার্টকে দিয়ে আগে পরীক্ষা করানো উচিত ছিল। এটা টোটালি ওদের, ওই যে বললাম না, ওদের সত্যি কথাটা মুখ থেকে বের হয়ে গেছে, সেটাকে ঢাকবার জন্য বিজেপির ঘাড়ে এই ধরনের বদনাম দেওয়া হচ্ছে। মানে একদিকে তাহলে বলা যাচ্ছে যে লোকসভা 2019 লোকসভা ইলেকশনের আগে বিজেপির নামে একটা কোষ্ঠা ছড়ানো হচ্ছে, একটা অপপ্রচার ছড়ানো হচ্ছে, এবং ওদের নিজস্ব যে এজেন্ডা, অর্থাৎ ওরা যে জনবিরোধী সিন্ডিকেট রাজ দিয়ে যারা গভর্নমেন্ট চালায় সেই কথাটা প্রকাশ পেয়ে গেছে। हालांकि बाद में दीवार लेखन को मिटा दिया गया। गुजोमो नेता विमल गुरुंग के पूर्व राजनीतिक सलाहकार स्वराज थापा ने पार्टी से इस्तीफा देकर किया दार्जिलिंग लोकसभा क्षेत्र से उम्मीदवारी हेतु निर्दलीय नामांकन। मुद्दा तो एक ही है, दार्जिलिंग का मुद्दा हर समय से गोरखालैंड का मुद्दा ही रहा है। तो हमने देखा कि जिन लोगों ने आज पर्चा भरा है अब तक,
टीएमसी का कैंडिडेट गोरखालैंड का मुद्दा तो पार्लियामेंट में उठा नहीं सकता है, क्योंकि उनके हाथ बंधे हुए हैं, उनका मुंह पे पट्टी बंधा हुआ होगा। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी का जो कैंडिडेट है, जिन्होंने आज पर्चा भरा, उन्होंने साफ साफ कल कह दिया बागडोगरा में कि मैं गोरखालैंड का मुद्दा उठाने योग्य नहीं हूँ। तो निश्चय ही दार्जिलिंग से कोई ऐसा आदमी खड़ा होना चाहिए, दार्जिलिंग की जनता को कोई ऐसा अल्टरनेटिव हम लोगों को देना चाहिए जिससे उनको लगा कि उनको लगेगा कि उनका प्रिय मुद्दा, गोरखालैंड का जो मुद्दा है, वो और आगे कोई बढ़ा सके। राष्ट्र के नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संदेश देते हुए कहा कि मिशन शक्ति कामयाब, अंतरिक्ष में एंटी लाइव सैटेलाइट को 3 मिनट के भीतर मार गिराया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि कुछ समय पूर्व भारत ने अभूतपूर्व सिद्धि हासिल कर ली है। स्पेस पावर के रूप में भारत ने अपना नाम दर्ज करा लिया है। अब तक दुनिया के 3 देश अमेरिका, रूस और चीन को यह उपलब्धि हासिल थी, अब भारत चौथा देश है। प्रधानमंत्री मोदी ने बताया कि हमारे वैज्ञानिकों ने स्पेस में 300 किलोमीटर दूर LEO ऑर्बिट को मार गिराया है। यह एक पूर्व निर्धारित लक्ष्य था, इसे ASAT मिसाइल द्वारा 3 मिनट में मार गिराया गया। मिशन शक्ति अत्यंत कठिन ऑपरेशन था। उन्होंने कहा कि यह किसी भी अंतर्राष्ट्रीय कानून या संधि समझौतों का उल्लंघन नहीं करता है। हम आधुनिक तकनीक का उपयोग देश के 130 करोड़ नागरिकों की सुरक्षा के लिए किए हैं। सिक्किम के एकमात्र लोकसभा संसदीय सीट के लिए 11 उम्मीदवारों ने दाखिल किया अपना नामांकन पत्र। सिक्किम प्रोग्रेसिव की तरफ से लोकसभा संसदीय सीट के लिए नरेंद्र अधिकारी ने नामांकन भरा है। उन्होंने कहा कि अगर वह चुनाव जीतते हैं तो सिक्किम की समस्याओं को सही तरीके से संसद में उठाएंगे। सिक्किमी जनता को भाग्य र भविष्य दुईटै ठाउँमा मात्रै कोरिन सक्छ। एउटा सिक्किमको विधानसभा अनि एउटा भारतको संसद भित्र मात्रै सिक्किमी जनताको है राजनीतिक अधिकारदेखि लिएर गएर तमाम अरू अधिकारको कुरा गर्ने यिनै दुईटा जग्गा हुन् र मैले लोकसभामा जानुको औचित्य मैले बताउनु पर्दाखेरि सिक्किममा प्राय जसो गरिकन जुन सिक्किमले पाएको मूलभूत कानुनी सुरक्षाहरू जुन छ भारत सरकारको भारतको संविधानमा समावेश भएका सिक्किमका जनताको सुरक्षाको विषयवस्तुलाई उठान गर्नको निम्ति मैले लोकसभामा जाने निर्णय लिएको हुँ। राष्ट्रीय भाजपा अध्यक्ष अमित शाह 30 मार्च को कुचबिहार व अलीपुरद्वार में कर सकते हैं जनसभा को संबोधित। प्रथम चरण के मतदान से पहले 30 मार्च को भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह कुचबिहार और अलीपुरद्वार लोकसभा क्षेत्र में 2 जनसभाओं को संबोधित कर सकते हैं। ज्ञात हो कि पहले चरण में कुचबिहार और अलीपुरद्वार लोकसभा सीट पर 11 अप्रैल को मतदान होना है। उससे पहले पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष 2 जनसभाओं को एक ही दिन में संबोधित कर सकते हैं। अरुणाचल में चुनाव से पहले ही भाजपा उम्मीदवार की जीत। आलो ईस्ट और याचुली विधानसभा सीट से भाजपा उम्मीदवार निर्विरोध हुए निर्वाचित। पूर्वोत्तर राज्य अरुणाचल प्रदेश में इस बार लोकसभा चुनाव के साथ ही विधानसभा चुनाव भी होने हैं। चुनाव की तारीख यूं तो 11 अप्रैल है, मगर भाजपा को अभी से ही 2 सीटों पर जीत मिल गई है। अरुणाचल की आलो ईस्ट विधानसभा सीट पर भाजपा के उम्मीदवार कैंटो जिनी निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। दरअसल अरुणाचल प्रदेश में 11 अप्रैल को होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन की अंतिम तिथि 25 मार्च सोमवार को नामांकन के आखिरी दिन तक कैंटो के सामने कोई वैध उम्मीदवार न होने पर उन्हें विजय घोषित कर दिया गया। दूसरी तरफ याचुली विधानसभा सीट से इंजीनियर तावा तेदिव विजयी हुए। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मिले शाहरुख खान ने कहा कि हम सब होंगे विजयी। बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान ने मंगलवार को मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से कोलकाता स्थित राज्य सचिवालय नवानो भवन में मुलाकात की। सीएम से मिलने के बाद शाहरुख खान ने कहा कि वो बंगाल से प्यार करते हैं। उन्होंने विजय चिन्ह दिखाकर लोकसभा चुनाव में दीदी के विजयी होने की कामना की। उन्होंने कहा, ये मेरी बहन है, हम विजयी होंगे। सीएम ने भी आईपीएल में शाहरुख खान को उनकी टीम केकेआर को जीत के लिए शुभकामनाएं दी। तृणमूल कांग्रेस के टिकट पर किशनगंज लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रहे जावेद अख्तर ने कहा कि चुनाव जीता तो बंगाल की तर्ज पर बिहार के किशनगंज को भी चमकाएंगे। बिहार के किशनगंज लोकसभा सीट से तृणमूल कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे जावेद अख्तर ने कहा कि अगर वे चुनाव जीतते हैं तो बंगाल की तरह बिहार के किशनगंज में भी विकास की नदियां बहा देंगे। उन्होंने कहा कि वे मंत्री के साथ चुनाव प्रचार में जुटे हैं। चुनाव जीतने के बाद मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के सिद्धांतों पर चलकर बिहार के किशनगंज को चमकाने का सपना संजोए जावेद अख्तर इन दिनों अपने चुनाव प्रचार
क्षेत्र में जमकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। मंगलवार को नामांकन पत्र जमा देने के बाद उत्तर दिनाजपुर के गुंजुड़िया स्थित संवाददाताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि नई सरजमी पर उन्हें ऐसा रिस्पांस मिलेगा यह उन्हें अंदाजा भी नहीं था। उन्होंने कहा उनका एकमात्र लक्ष्य जीत है। नूतन माटी ते एभावे अभिनंदन आमी पाबो आमी सत्यि आमी एटा धारणा आमार धारणा छिलो ना ओतो आमार लोक चले आसलो विभिन्न जगह थेके विभिन्न ब्लक थेके ये डीएम अफिस थेके जखन आमी करे नोमिनेशनटा फाइल जमा करे बेरोछि देखि प्रचुर लोक আর সবাই একটা জাভেদ দাস জিন্দাবাদ, জাভেদ দাস জিন্দাবাদ। কতটা আশাবাদী বিহারে জয়ী হওয়ার জন্য? তো আশাবাদী তো আমার লক্ষ্যই আছে আমার জিত। अलीपुरद्वार लोकसभा सीट से खड़े तृणमूल कांग्रेस के उम्मीदवार दशरथ तिर्की को विजय बनाने के लिए कालचिनी में मंत्री मलय घटक ने की जनसभा। आगामी लोकसभा चुनाव में अलीपुरद्वार लोकसभा केंद्र से चुनाव लड़ने के लिए 7 उम्मीदवारों ने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है। इस बीच सभी राजनीतिक पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवारों को जिताने के लिए चुनाव प्रचार अभियान जोर कर दिया है। इसी कड़ी में मंगलवार को कालचिनी ब्लॉक के भरनावारी चाय बागान में तृणमूल कांग्रेस की एक चुनावी सभा संपन्न हुई, जिसमें मंत्री मलय घटक उम्मीदवार दशरथ तिर्की को भारी मतों से जिताने का आह्वान किया। एवं काज हुए जे भावे चा बागान श्रमिक देर एत प्रतिकूलतार मध्ये तादेर माइने बाड़ानोर चेष्टा करेछि एवं आमादेर माननीय मुख्यमंत्री 35 किलो करे चाल बीपीएल घोषणा करे चा बागान श्रमिक देर जन्य व्यवस्था करे दिएछेन एवं प्रतिनियतई तिनि अन्यान्य जे হেলথে ধরুন স্বাস্থ্য ব্যাপারে তিনি হাসপাতাল ফ্রি করে দিয়েছেন, অ্যাম্বুলেন্স আছে, জলের প্রজেক্ট আমরা প্রত্যেকটা চা বাগানে করছি। এইভাবে যা মানুষের কাজ এই সরকার করছে, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী করছেন। দাদা, এই বাগানের পাশে মধু বাগান বন্ধ রয়েছে চার বছর থেকে। এটা আমার মনে হয় 2 তারিখে বোধ হয় ইয়ে আছে, ডেট আছে। 2 তারিখ টেন্ডার খুলবে, 10 তারিখের মধ্যে খুলবে। আর 2 তারিখে বোধ হয় টেন্ডার ওপেন হবে, তারপরে ফাইনাল। फिलहाल समय हो चुका है छोटे से ब्रेक का, हम लौटते हैं इस ब्रेक के बाद। आप कहीं मत जाइए, बने रहिए एसके लाइव के साथ। देश को विकास आणि नया भारत को निर्माण करना आउंदो चुनाव मा तपाईहरु सबैले अवश्य वोट हाल्नुहोस्। घर त त्यसै नै बनिँदैन, सपना देख्नु पर्छ। सपना जुन चाहिँ रंगहरुमा देखिन्छ, रंग जुन चाहिँ दीवारमा खेल्छ, कदमको हर आहटमा खुशी देखिन्छ, उम्मीद माहिता साले साल सपना को घर बनिन्छ। सुंदर दीवार मा स्वर्ग जुन आफ्नो बस्यो, धरती देखि आकाश सम्म रंग हो पीआईएस को। पीआईएस पशुपति इन्फ्रा एंड सप्लायर्स एक्सक्लूसिव स्टोर फॉर प्रीमियम फ्लोरिंग एंड वॉल टेक्सचर। क्रिएट योर ओन वर्ल्ड इन योर वे। PIS, the Planet Mall, second floor near Cosmos Mall, opposite North City, Sivak Road, Siliguri. For inquiry, call 97333-41141. के तपाई काखी र खुट्टा गन्हाउने समस्याले पीडित हुनुहुन्छ? प्रस्तुत छ फ्रेडोरा, पुरुष र महिलाको निम्ति एउटा 100% आयुर्वेदिक उत्पादन। शरीरको दुर्गन्धबाट सम्पूर्ण मुक्ति अनुभव गर्नुहोस्। फ्रेडोरा, जसलाई ज्वालामुखीय पृथ्वीबाट जडीबुट्टी र खनिजहरूद्वारा तयार गरिएको छ। फ्रेडोराले दुर्गन्ध उत्पन्न गर्ने कीटाणुहरूको वृद्धिलाई रोकेर लगातार 24 घण्टाको सुरक्षाको ग्यारेन्टी दिदछ। दुर्गन्ध मुक्त जीवनको निम्ति हाम्रो 7 दिने मनीब्याग च्यालेन्ज स्वीकार गर्नुहोस्। फ्रेडोरा अब तपाईँको नजिकैको पसलहरूमा उपलब्ध छन्। अझ धेरै जानकारीको निम्ति लग अन गर्नुहोस् fredora.co.in। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। इसके अलावा बढ़ते हैं खबरों की तरफ। अलीपुरद्वार कांग्रेस कार्यालय में अखिल भारतीय कांग्रेस नेता बीपी सिंह ने कहा कि भाजपा के मंत्री नेतागण अपने आप को चौकीदार बताते हैं, लेकिन उनके रहते देश से नीरव मोदी, ललित मोदी व विजय माल्या रुपए लेकर चले जाते हैं। ऐसे में देश को चौकीदार की आवश्यकता नहीं है। कहा कि वो चौकीदार है, आप सबने देखा है ना, आज एक फैशन चला है, मैं भी चौकीदार हूँ। उनके सारे मिनिस्टर, सारे लोग, मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ, जब मोदी जी, नीरव मोदी यहाँ से भाग गए, ललित मोदी भाग गए, विजय माल्या भाग गए, मेहुल चौकसी चले गए, तो ऐसे चौकीदार की क्या आवश्यकता है कि जब चौकीदार के रहते इतने सारे लोग भाग गए। ये सिर्फ 5 सालों में उन्होंने कुछ तो किया नहीं। ध्यान बटाने के लिए उनका एक
ये योजना है, एक उनकी प्लानिंग है, लेकिन जनता सब जानती है। आपने देखा पांच स्टेट में भी इलेक्शन हुआ, पांचों स्टेट के इलेक्शन में बीजेपी साफ हो गई, कांग्रेस की सरकार बनी तीन में, दो में क्षेत्रीय पार्टियों की सरकार बनी। तो मोदी जी को ये पता है कि ये उनकी विदाई का वक्त आ गया है। बेलाकवा वन विभाग के रेंज ऑफिसर ने गुप्त सूत्रों के आधार पर अभियान चलाकर भारी मात्रा में पेंगोलिन की चमड़े को किया बरामद। वन विभाग के रेंजर ने रंगपो के पास चमड़े को बरामद किया। वन विभाग सूत्रों के मुताबिक गंगटोक से सिक्किम होते हुए भूटान ले जाकर ऊंचे दामों में चमड़े को बेचने की योजना थी। चाय बागान के पास नदी किनारे गाय लाने गए एक किशोर को चीते ने किया घायल। किशोर माल सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में है इलाजरत। ज्ञात हो कि माल ब्लॉक के अंतर्गत डांगी चाय बागान इलाके में रहने वाले अजीत उड़ाव कुर्ती नदी के किनारे गाय लाने को लिए मंगलवार दोपहर गए थे। उसी समय चाय बागान से निकलकर एक चीता भाग उस पर हमला कर दिया। किशोर की चीखने की आवाज से चीता भाग गया। आनन फानन में स्थानीय लोगों ने सबसे पहले घायल अजीत को चालता के मंगलवाड़ी ग्रामीण अस्पताल ले गए, जिसके बाद वहां से माल सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में ले जाया गया, जहां उक्त किशोर इलाजरत है। स्थानीय लोग चीते के आतंक से आतंकित है। बताया जा रहा है कि चीते को पकड़ने के लिए खांचा लगाया गया है। ममता ने आडवाणी के बहाने साधा पीएम मोदी पर निशाना, कहा टिकट नहीं मिलना आडवाणी की बेइज्जती। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने मार्गदर्शक मंडल में शामिल भाजपा के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। ममता बनर्जी ने कहा कि लालकृष्ण आडवाणी को टिकट नहीं मिलना उनकी बेइज्जती है। सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि लालकृष्ण आडवाणी भाजपा के असली मेंटर थे। भाजपा ने नेताओं की नई पौध की वजह से पुराने दिनों को भुला दिया है, लेकिन कहावत है कि ओल्ड इज गोल्ड, यह लालकृष्ण आडवाणी की बेइज्जती है, लेकिन यह मेरा विचार है, वह इससे सहमत नहीं भी हो सकते हैं। इस्लामपुर में होटल मालिक द्वारा आदिवासी महिला के साथ मारपीट के खिलाफ हुआ सड़क अवरोध। उत्तर दिनाजपुर जिले के इस्लामपुर थाने के गुंजड़िया इलाके में अलीगंज में होटल के मालिक द्वारा एक आदिवासी महिला के साथ मारपीट की घटना को लेकर आरोपी को सजा दिए जाने की मांग में आदिवासी संप्रदाय के लोगों ने 31 नंबर राष्ट्रीय राजमार्ग का अवरोध कर यातायात ठप कर दिया। आरोपी होटल मालिक खिलाफ इस्लामपुर थाने में लिखित शिकायत भी दर्ज कराई गई है। पुलिस हस्तक्षेप के बाद अवरोध समाप्त हुआ। तृणमूल कांग्रेस और विनय तमंग के गुजुमो उम्मीदवार अमर सिंह राय के समर्थन में मिरिक में नागरी फर्म शाखा की ओर से किया गया एक सभा का आयोजन। नागरी फर्म शाखा समष्टि अध्यक्ष अंजुल चौहान ने कहा कि चुनाव के लिए अब कुछ ही दिन बाकी हैं, इसलिए उम्मीदवार अमर सिंह राय को जिताने के लिए चुनाव प्रचार अभियान को और तीव्र करना होगा। समष्टि सह सचिव संजय गिरी की अध्यक्षता तथा केंद्रीय सदस्य सी डी बांतवा की उपस्थिति में हुई सभा का संचालन पेमा वांगदी तमंग ने किया। सभा में विभिन्न शाखाओं के पदाधिकारीगण उपस्थित थे। सिंगताम निर्वाचन क्षेत्र से खड़े एसडीएफ पार्टी के उम्मीदवार जीएम गुरुंग ने अपने संसदीय क्षेत्र में किया चुनाव प्रचार, स्थानीय समस्याओं का समाधान का दिया आश्वासन। सिंगताम खामदोग निर्वाचन क्षेत्र खड़े जीएम गुरु ने मंगलवार को घर घर जाकर जनता से मिले और अपने पक्ष में वोट देने का अनुरोध किया। उन्होंने कहा कि मैं काफी पहले से ही समाज सेवा कार्यों से जुड़ा हूं, इसीलिए मुझे उम्मीद है कि निश्चित तौर पर जनता मुझे इस चुनाव में विजयी बनाएगी। उन्होंने कहा कि अगर वह विजयी होते हैं तो सिंगताम बाजार का सौंदर्यीकरण किया जाएगा, साथ ही कार पार्किंग समस्या का भी समाधान किया जाएगा तथा अस्पताल में जो भी आवश्यक उपकरणों की कमी है उसको भी पूर्ण किया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। इसी तरह की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहिए एसके लाइव के साथ। आपका समय आपकी खबर। धन्यवाद।